ओए ओए, सुबह सुबह दो पक्षी घर में घुस आए। पंख, ओह, आजा बे मुन्ने, नीचे उतर जा। काय को घुस रहा है ऊपर इधर उधर? अरे अरे, कहाँ गया? ओ, ची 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 ची, कहाँ गया कहाँ गया? अरे अरे अरे, ला ला ला, लगता है पक्षियों को भी बहुत प्यार है मुझसे। सुबह सुबह घुस आए मेरे घर में। ला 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 ला। पंछी बनूं उड़ती फिरूं नील गगन में, पंछी बनूं उड़ती फिरूं नील गगन में। अरे पक्षी, चिन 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 चिन, उड़ जा। क्यों घुस रहे हो मेरे घर में? क्या दिक्कत है भाई आपको? हैं? अरे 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 अरे, ला, कितना प्यारा पक्षी है। एक को तो मैं पकड़ा, फोटो खींचा, अब दूसरा चला आया। चलो यार, दुनिया में लोग तो बहुत चालाक हो गए हैं, लेकिन इन पक्षियों से ही प्यार करते हैं। कोई टेंशन नहीं, पक्षी बहुत प्यारे होते हैं, धोखेबाज नहीं होते। उड़ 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 उड़ते चलूं,